ऐ इल मेरी वो नेमत याद करो जो मैंने तुमको अता की थी और ये बात याद करो कि मैंने तुमको सारे जहानों पर फजीलत दी थी और उस दिन से डरो जिस दिन कोई शख्स भी किसी को कुछ काम नहीं आएगा न किसी से किसी किस्म का फदिया कबूल किया जाएगा न उसको कोई सिफारिश फायदा देगी और न उनको कोई मदद पहुंचेगी और वो वक्त याद करो जब इब्राहिम को उनके परवरदिगार ने कई बातों से आजमाया और उन्होंने वो सारी बातें पूरी की अल्लाह ने उनसे कहा मैं तुम्हें तमाम इंसानों का पेशवा बनाने वाला हूं इब्राहिम ने पूछा और मेरी औलाद अल्लाह ने फरमाया मेरा ये एहद जालिमों को शामिल नहीं है और वो वक्त याद करो जब हमने बैतूल्लाह को लोगों के लिए ऐसी जगह बनाया जिसकी तरफ वो लौट लौट कर जाए और जो सरापा अमन हो और तुम मकाम इब्राहिम को नमाज पढ़ने की जगह बना लो और हमने इब्राहिम और इस्माइल को ये ताक़ीद की कि तुम दोनों मेरे घर को उन लोगों के लिए पाक करो जो यहाँ तवाफ करें और एतकाफ़ में बैठें और रुको और सजदा बजा लाए और वो वक्त भी याद करो जब इब्राहिम ने कहा था कि आए मेरे परवरदिगार इसको एक पुरम शहर बना दीजिए और इसके बाशिंदों में से जो अल्लाह और योम आखिरत पर ईमान लाएं उन्हें किस्म किस्म के फलों से रिस्क आता था अल्लाह ने कहा और जो कुफ इख्तियार करेगा उसको भी मैं कुछ अरसे के लिए लुत्फ उठाने का मौका दूंगा मगर फिर उसे रोजा के अजाब की तरफ खींच ले जाऊंगा और वो बदतरीन ठिकाना है और उस वक्त का तस्वुर करो जब इब्राहिम बैतुल्ला की बुनियादें उठा रहे थे और इस्माइल भी उनके साथ शरीक थे और दोनों ये कहते जाते थे हमारे परवरदिगार हमसे ये खिदमत कबूल फरमा ले बेशक तू और सिर्फ तू ही हर एक की सुनने वाला हर एक को जानने वाला है ऐ हमारे परवरदिगार हम दोनों को अपना मुकम्मल फरमबरदार बना ले और हमारी नस्ल से भी ऐसी उम्मत पैदा कर जो तेरी पूरी ताबेदार हो और हमको हमारी इबादतों के तरीके सिखा दे और हमारी तौबा कबूल फरमा ले बेशक तू और सिर्फ तू ही मुआफ़ कर देने का खूगरतमालिक है और हमारे परवरदिगार इनमें एक ऐसा रसूल भी भेजना जो इन्हीं में से हो जो इनके सामने तेरी आयतों की तिलावत करे इन्हें किताब और हिकमत की तालीम दे और इनको पाकिजा बनाए बेशक तेरी और सिर्फ तेरी जात वो है जिसका इकतदार भी कामिल है जिसकी हमत भी कामिल और कौन है जो इब्राहिम के तरीके से इनहराफ करें सिवाय उस शख्स के जो खुद अपने आप को हिमाकत में मुबतला कर चुका हो हकीकत तो यह है कि हमने दुनिया में उन्हें अपने लिए चुन लिया था और आखिरत में उनका शुमार सालहीम में होगा जब उन